वेलकम टू द डे 11 ऑफ मिथ एंड ट्रुथ सीरीज। आज का सवाल है, क्या माइक्रोवेव में खाना गर्म करने से न्यूट्रिएंट्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं? और ये क्लेम काफी वायरल है, बट इज इट ट्रू? चलिए देखते हैं कि साइंस क्या कहता है। माइक्रोवेव से कोई रेडिएशन पॉइजनिंग नहीं होती। इट सिंपली हीट्स फूड बाय वाइब्रेटिंग वाटर मॉलिक्यूल्स। And shocker thing is microwave preserves more nutrients compared to our traditional processes like boiling and frying. Why? Because of the short cooking time, less heat exposure and no water loss like in boiling. And result, vitamin, minerals and antioxidants are well preserved. तो अब सवाल है कि प्रॉब्लम कब हो सकता है? सिर्फ तब जब आप प्लास्टिक कंटेनर यूज करो, चीप नॉन माइक्रोवेव सेफ बाउल्स यूज करें या फिर हाई फैट फूड्स को ओवरहीट करें। तब भी इश्यू माइक्रोवेव का नहीं, कंटेनर चॉइस एंड ओवरहीटिंग का होता है। सो व्हाट आर द वायरल विथ्स बस्टेड? माइक्रोवेव रेडिएशन फूड को टॉक्सिक बनाता है इज फॉल्स। माइक्रोवेव से कैंसर होता है अगेन नॉट ट्रू। माइक्रोवेव सारे न्यूट्रिएंट्स को डिस्ट्रॉय कर देता है एब्सोल्युटली रॉन्ग। साइंस कहता है माइक्रोवेव इज वन ऑफ द सेफेस्ट एंड फास्टेस्ट कुकिंग मेथड। सो हमारा वर्डिक्ट है, माइक्रोवेव डिस्ट्रॉय न्यूट्रिएंट्स इज एब्सोल्युटली अ मिथ। इन फैक्ट इट एक्चुअली हेल्प प्रिजर्व देम। इट इज हेल्दी, सेफ एंड फास्ट। बस राइट कंटेनर यूज करो। Follow India Unplugged for more myth busting videos.